बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त व अहबाब खैर वाफिया से होंगे। रियाद हुसैन बात कर रहा हूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गादी खान से। तो मेरे भाई आज की वीडियो में जो मैं आपको ये 22 जानवर दिखा रहा हूँ ना, 22-23 जानवर, ये बड़े ज़बरदस्त हैं। सारी बकरियां गब्बन हैं, बच्चों वाली 4-5 बकरियां इसमें बच्चों वाली हैं और बाकी बकरियां गब्बन प्रेग्नेंट हैं, यानी कि तैयार। तो ये इसमें मारखोर बड़ा है, सारी बकरियां मारखोर हैं। इंशाल्लाह वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी। जिस भाई को वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर ज़रूर करें, वीडियो को कमेंट्स अपना ज़रूर करें। तो मेरे भाई चीज़ें तो आपको पता है हर जगह पे मिलती हैं, लेकिन आज की जो वीडियो है इसमें जितने भी बकरियां हैं बड़ी ज़बरदस्त हैं। बैक कैमरे से दिखाऊंगा तो आपके दिल खुश होंगे। इंशाल्लाह इसी तरह की वीडियो आपको दिखाता रहूँगा। आपने हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है और साथ ही बेल के बटन को ज़रूर प्रेस करना, ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। बाकी मेरे दोस्त, मेरा फेसबुक एक पेज है जिसका नाम है बिस्मिल्लाह गोट फार्म। आप मेरे पेज को फॉलो करके लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर किया करें। कम से कम मेरी वीडियो जो भी दोस्त देख रहा है वो मेरे पेज को एक बार ज़रूर वीडियो को शेयर कर दे। बाकी ये बकरियां आपको दिखा रहा हूँ, इसमें 22 बकरियां हैं। जिस तरह की भी जानवर चाहिए आपको एक बार आप बिस्मिल्लाह गोट फार्म का ज़रूर विज़िट करें। ये जो बड़ा मारखोर आप देख रहे हैं ना, ये बहुत बड़ा ज़बरदस्त जानवर है। और बाकी इसमें जो फ़ीमेल हैं सारी बच्चों वाली भी हैं, प्रेग्नेंट भी हैं। ये टोटल तकरीबन 21-22 दाने हैं जितने मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये बैक कैमरे से दिखाऊंगा आपको, इनकी हाइट का, इनकी यानी कि इनके वज़न का, वेट का पता तब चलेगा। तो मेरे दोस्त अच्छी चीज़ें आप वैसे कहता हूँ जहाँ से मिलें आप ख़रीद लिया करें, लेकिन आप बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे जब आएंगे तो इंशाअल्लाह कहीं और जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। जितने मेरी वीडियो देख रहे हैं मेरे दोस्त, उनको जिस तरह के जानवर चाहिए तो एक बार बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे आके विज़िट ज़रूर करें। इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो हर वीडियो में मिलते रहेंगे। लेकिन मेरे भाई बैक कैमरे से जब आपको वीडियो दिखाऊँगा तो इंशाअल्लाह आपको बहुत मज़ा आएगा। बाकी बैक कैमरे से वीडियो देख कर आपने कमेंट्स भी करना है और रेट भी सुनना है। अरे अरे रुकिए जरा, हमारी बात तो सुनिए। इतनी मेहनत से हमने वीडियो बनाया है, एक लाइक तो बनता है। इतने बड़े यूट्यूब पर आप अगली दफा कैसे ढूंढेंगे? तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को प्रेस कर दे। डरिए मत, ऐसा करना बिल्कुल फ्री है, आपका कोई पैसा नहीं लगेगा। माशाल्लाह मेरे दोस्त, ये हैं बड़ी मारखोर बकरियां जो मैंने कहा आपको बैक कैमरे से दिखाता हूँ। ये देखें, ये बड़ा मारखोर है, इसके साथ बच्चे भी हैं इसके। और बाकी जितनी बकरियां हैं ये उनके बच्चे भी कुछ हैं, तकरीबन 9 इसमें तकरीबन बच्चे हैं, 9 बच्चे हैं। बाकी मेरे भाई ये है कि बकरियां जो है ना 21-22 बकरियां हैं और एक मारखोर बड़ा है। ठीक है मेरे दोस्त, ये है जो भाई ये और तो जो भी दोस्त अगर शौक़ रखता है मारखोर का, तो जिसकी हैसियत है वो आप हमसे रब्ता कर सकता है। रब्ता नंबर हमारे स्क्रीन के ऊपर मौजूद हैं। जितने मेरे वीडियो देख रहे हैं, मैंने पहले भी कहा है कि लाइक शेयर दिल खोल के किया करें दोस्त। अच्छी से अच्छी वीडियो मैं सिर्फ आपके लिए ही बनाता हूँ। देखें ये मारखोर कितना खुश होता है अपने बच्चों के साथ। देखें ये बच्चों के साथ चलता है हमेशा। और बाकी दोस्त कुछ तो इनको फार्मिंग के लिए लेते हैं, कुछ दोस्त इनको खाने के लिए लेते हैं, मारखोर का गोश्त खाने के लिए। बाकी मेरे भाई वैक्सीन के बारे में मैं आपको हमेशा बताता रहता हूँ, आज भी बता रहा हूँ। वैक्सीन अगर आपको चाहिए पिछले वाला ही हो तो आप हमसे रब्ता करें, हम फ्री देते हैं। एक दोस्त ने कमेंट्स किया है मुझे, वो कमेंट्स खड़ा है, आप पढ़ सकते हैं। लेकिन उसने क्या है कि रियाज भाई आप झूठ बोल रहे हैं, वैक्सीन जो है ना 25 बकरियों की 25 रुपए की आती है। मैंने कहा उसका नाम तो बताएं मेरे भाई। वैक्सीन PPR 25 बकरियों की होती ही नहीं है, वो 100 की होती है। एक छोटी सी शीशी होती है, उसमें 100 बकरी की वैक्सीन होती है, वो मिक्स करना पड़ती है मेरे भाई। बाकी जो 25 रुपए की 25 बकरियों की, तो शायद आज से कुछ 100 साल पहले हो तो हो, आज के दौर में तो नहीं है मेरे भाई। रुपए की एक बकरी को है। और वो है कौन सी वैक्सीन? जितने दोस्त देख रहे हैं वीडियो को इस बारे ज़रा गौर करना। भाईजान कमेंट्स करना आसान है, लेकिन जवाब देना बड़ी मुश्किल है। जो जितने दोस्त कह रहे हैं कि मुझे उस वक़्त पता चला कि मैंने जब कमेंट्स पढ़ा, एक दोस्त ने कहा रियाज भाई ये तो आप झूठ बोल रहे हैं, 25 बकरियों की वैक्सीन 25 रुपए की आती है। क्या बात है उनकी, 25 रुपए की ऐसी कौन सी वैक्सीन है जो बकरियों को लगाई जाती है आती 25 रुपए की हो? 100 बकरी की होती है PPR, क्योंकि अक्टूबर में PPR कराई जाती है। कोई ऐसी वैक्सीन नहीं है जो 25 रुपए की हो तो 25 बकरियों को लगाई जाती हो। बाकी मेरे भाई मैं कौन से पैसे लेता हूँ आपसे वैक्सीन के, वो भी मैं भी फ्री देता हूँ। आती 12,000 रुपये की है,
वैसे तो प्राइवेट मिलती नहीं है, कौन कहता है कि मिलती है? अगर मिलती है तो 12,000 रुपये ब्लैक पे मिलती है। बाकी मेरी वीडियो आप देख रहे हैं जहाँ से कमेंट्स ज़रूर करना है। तो मैंने सीधी बात कही है, जो दोस्त ने कमेंट किया है उसको मैंने ये जवाब दिया, भाईजान आप तहकीक किया करें। इस तरह बस कह देते हैं रुपए की वैक्सीन बकरी को आती है, 1 रुपए की वैक्सीन कौन सी होती है? 10 रुपए की तो एक सिरिंज दे देते हैं खाली, और आप कहते हैं कि 1 रुपए की वैक्सीन। यार 1 रुपया चलता भी नहीं है आज के दौर में। तो अगर हम कोई गलत बात कहें तो लाखों दोस्त होते हैं कमेंट्स करने में, रियाज भाई आपने गलत बात की है। अगर कोई हमें गलत बात कहता है, हमारी बात को गलत कहता है, तो उसके लिए आपने आवाज़ उठाना है मेरे दोस्त। जितना मुझे सपोर्ट कर रहे हो मेरे दोस्त, हक़ की बात सबके साथ किया करो, हक़ वाले कभी मार नहीं खाते। तो मैं आपको ये बताऊं, मैं ये जो बकरे दिखा रहा हूं इसमें बड़ा मार हो रहा है। जो पूरी लाट लेगा तो बकरा भी देंगे, वो भी रेट में होगा। लेकिन अगर जो अलग लेना चाहे 10-5, वो लाट वाला रेट नहीं होगा बकरियों का, वो अलग अलग रेट होगा। बच्चों वाली बकरी भी हैं और प्रेग्नेंट हैं, बाकी बच्चों के अलावा जो हैं वो सारी प्रेग्नेंट हैं। इनके हवाने भी अच्छे हैं, मैं आपको हवाने इनके दिखाता हूँ, देख लें। ये जा रही हैं जो प्रेग्नेंट हैं। बाकी देखें मेरे दोस्त, चीज़ें क्वालिटी वाली। और तवलाओ चीज़ें तो मेरे भाई क्वालिटी वाली दिखा रहा हूँ आपको। इंशाल्लाह वीडियो तो आपको दिल को लगेगी, आपके दिल को है तो वैसे अंधेरा, लेकिन मैं आज आपके लिए ये बड़ी ज़बरदस्त लाट दिखा रहा हूँ। तो इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी। इनका जो रेट लगाऊँगा वो फ़ाइनल लगाऊँगा। हर बंदा मारखोर को तो कहता है, लेकिन ये भी देखें ये इनका वेट वज़न क्या है, ये भी ज़रा देखें ना, ये बकरी का वेट वज़न क्या है। ये बहुत भारी बकरियाँ, खुराक दी हुई है इनको, अच्छी खुराक पे पली हुई हैं, बड़ी ज़बरदस्त हैं। देखें इसमें कोई छोटी बकरी भी नहीं है, कमज़ोर भी नहीं है, सारी बकरियां बड़ी हैं और सेहतमंद हैं। रेट इनके बच्चों वाली भी सामने हैं, साथ हैं आपके। देखें ये बच्चे मार खोर के जा रहे हैं। लेकिन इंशाल्लाह वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी। जहाँ से आप वीडियो देख रहे हैं कमेंट ज़रूर करना है। रेट के हवाले से बात करूँ तो रेट सुन लें, बकरियाँ भी देख लें, आप करीब से भी देख लें, कोई छोटी बकरी इसमें नहीं है। लेकिन इनका जो फ़िक्स रेट है, फ़िक्स और फाइनल वो रेट है इनका। आपके लिए एक रेट लगा रहा हूँ 31,500, कमी बेशी बिल्कुल नहीं होगी। जो दोस्त लेना चाहे, क्योंकि इसमें 65,000 वाला ब्रीडर भी खड़ा है, इसका अकेले का रेट फाइनल फिर फाइनल 65,000 रुपये है। लेकिन ये भी साथ मुनासिब रेट मैंने आपको बताया 31,500 पूरी लाट का होगा। बच्चे फ्री होंगे लाट के साथ, बच्चों का रेट नहीं लगाएंगे। बाकी जो बकरियां हैं तकरीबन इनमें 9 बच्चे हैं, बाकी जो बकरियां हैं उनका रेट होगा 31,500। ठीक है मेरे भाई, कमी बेशी वाले रेट मेरे नहीं होते। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे, मेरे रेट अच्छे लगे तो रब्ता करना, वरना बकरी हम 25 में भी देते हैं, 22 में भी देते हैं। टापरी इसी को कहते हैं मारखोर वाली। ये मारखोर बकरी हम 25 में देते हैं, 22 तक भी दी है हमने। लेकिन चीज़ें देखें, आपको पता चलेगा हर चीज़ एक रेट में नहीं होती। आपके सामने है वीडियो, आप देख कर चेक कर सकते हैं। लोकेशन डेरा गाजी खान है, फार्म का नाम बिस्मिल्लाह गोड फार्म है। ठीक है इंशाल्लाह मेरे दोस्त ज़िंदगी रही तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। आप हमें इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम, जज़ाकल्लाह।